हेलो गाइस, आप लोग को हमारे ईटिंग वाला चैनल में स्वागत है। तो कल मैं वीडियो अपलोड नहीं करने सका, मेरा तबीयत ख़राब हो गया था। तो आज मैं फिर से आप लोगों के बीच हमारे ईटिंग वाला चैनल में स्वागत है। तो आज से मैं फिर दोबारा मैं वीडियो बनाने का कोशिश कर रहा हूं। तो चलिए, आज मैं खाने वाला हूं, देख सकते हैं। यह है चिकन, देख सकते हैं। चिकन है और यह है गोभी, फूल गोभी का सब्जी बनाया हुआ है। ये देख सकते हैं, गोभी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।